Very good afternoon, all of you. Right. So as I told you today, it's a very important topic which I'm going to take. Right. So we are going to see split diagraph. Till today we have been seeing only diagraph. हमने आज तक ओनली डायग्राफ देखा था. आज हम स्प्लिट डायग्राफ क्या है हम देखने वाले हैं. All right. So I am just seeing people are joining. Anyways, people who have not joined, they can always watch it. But then when you are in the class live, you can also participate in the chat box. That is the important thing, right? So you can literally participate and you can practice also in the chat box. Whether you are doing it right or wrong, you will get an idea. That's the reason for you to attend the class. All right. So what is this split diagraph or what is this magic E? ओके तो हम वो देखने वाले हैं. इसको मैजिक की भी बताया जाता है, स्प्लिट डायग्राफ भी बताया जाता है. ओके तो मैं जैसे पहले ही बताया था, जब दो वॉल्स चल रहे हैं, अभी मान लीजिए ये एक वॉल है, ए है और ये ई है. मान लीजिए अभी ए और ई दोनों साथ में चल रहे हैं. दैट मीन्स व्हाट? व्हेन टू वॉल्स आर वॉकिंग, द फर्स्ट वन डज द टॉकिंग. उसका मतलब क्या हुआ है? जब दो वॉल साथ में चल रहे हैं, पहला वाला ही बोलता है, दूसरा वाला चुप रहता है. ओके हम बच्चों को ऐसे सिखाते हैं, व्हेन टू वॉल्स आर वॉकिंग, द फर्स्ट वन डज द टॉकिंग. द फर्स्ट वन डज द टॉकिंग एंड द अदर वन इज क्वाइट. तो चाहिए तो रूल लिख लीजिए, ऐसे ड्राइंग कर लीजिए, दो वॉल्स हैं करके. ओके ऐसे करके ड्राइंग कर लीजिए, फिर बाद में आप ऐसे लिख सकते हो. सॉन्ग कैसे बच्चों को सिखाना है और आप कैसे याद रखना है. व्हेन टू वॉल्स आर वॉकिंग, द फर्स्ट वन डज द टॉकिंग. ओके पहला वाला जो है टॉक करता है, टॉकिंग, और दूसरा वाला जो है साइलेंट है. अदर वन इज साइलेंट भी बोल सकते हो, या तो सिर्फ इतना काफी है, द फर्स्ट वन इज टॉकिंग. ओके उसका क्या मतलब है? अभी अभी हमने रूल तो सीख लिया है. व्हेन टू वॉल्स आर वॉकिंग, जैसे कि आपने ये डायग्राफ में देखा होगा ए आई. तो ए आई है तो ये क्या साउंड करता है? ए साउंड करता है. ये क्या साउंड करता है? ई साउंड करता है. तो दोनों मिला के ए ई हो जाता है ना. मगर इसको हम कैसे हैं, इस ए का लॉन्ग वॉल बोलते हैं ना. पहला वाला अपना नाम बोलता है. पहला वाला क्या बोलता है? अपना नाम, जो कि लॉन्ग साउंड है. जब दो वॉल साथ में चल रहे हैं तो पहला वाला अपना नाम बोलता है. यही हमने यहाँ पर भी लिखा है. यही हमने वॉल टीम बोलो या डायग्राफ बोलो, यही हम सीखते आ रहे हैं कि जब दो वॉल साथ में चलते हैं तो पहला वाला अपना नाम बोलता है, अपना साउंड नहीं बोलता है. इज इट क्लियर? क्लियर है तो सी टाइप कीजिए, डाउट है तो डी टाइप कीजिए. ये क्लियर है तो मैं आगे जो भी बोलूंगी आपको समझ में आएगा. क्लियर है तो सी टाइप कीजिए, डाउट है तो डी टाइप कीजिए. वर्षा राय से क्लियर, पूजा देवी से क्लियर. यस. एनीवन एल्स जो डाउट बोलने वाला है तो डाउट बोले. अगर आप लेट आए हो, आपको रिपीट करना है तो आर कीजिए. रिपीट चाहिए तो आर कीजिए. सब लोग क्लियर क्लियर. मनोरमा क्लियर, सरिता देवी क्लियर बता रहे हैं. ऑल राइट सब लोग क्लियर हैं तो मैं रिपीट नहीं कर रही हूँ, मैं आगे प्रोसीड कर रही हूँ. श्वेता जी बता रहे हैं रिपीट, ज्योति जी बता रहे हैं रिपीट. ओके कालिंदी क्लियर, सुलेखा जी रिपीट. ओके तो मैं वापस रिपीट कर देती हूँ. ओके आज तक जो भी, हमें हिंदी में ही बता रही हूँ, बराबर ध्यान से सुन लीजिए. आज तक हमने डायग्राफ देखा है, आज हम स्प्लिट डायग्राफ देखने वाले हैं. डायग्राफ यानी कि दोनों वॉल साथ में आते हैं, है ना. उसको वॉवल टीम भी बोल सकते हैं, डायग्राफ भी बोल सकते हैं. तो दोनों साथ में ही है ना बेटा, अलग अलग नहीं है ना. तो साथ में है. तब भी हमने क्या देखा, जैसे कि अभी हमने दूसरा भी देखा था वॉल, जैसे कि
ए वाई है। ओके, तो ये सब जो भी वॉल्स हमने देखा था, ये है। ओके, जो भी हमने देखा तो सब में पहला वाला जो है अपना लॉन्ग साउंड बोल रहा था। लॉन्ग साउंड माने क्या, ये तो याद है ना आपको, लॉन्ग साउंड और शॉर्ट साउंड। ये मैं लिख के बताती हूँ, ये तो याद है ना आपको। ऐसा किया तो शॉर्ट साउंड यानी कि उसका साउंड निकालेंगे, ऐसा है तो लॉन्ग साउंड है, ये तो याद है ना आपको। ये ए है, ये ए है, ये ई है, ये अ है, ये आ है अम्ब्रेला। ये ए ई आई ओ यू है। ये तो याद है ना। इसको ही शॉर्ट साउंड बोलते हैं, इसको ही लॉन्ग साउंड। जब भी वॉल अपना नाम बोलता है उसको ही लॉन्ग साउंड बोलते हैं वॉल का। ये तो आपको याद होना चाहिए क्योंकि ये पहले ही सिखा दिया है। और ये बहुत ही अच्छी तरह याद होना चाहिए क्योंकि ये सब में वॉवल्स आते हैं। तो कहाँ पे लॉन्ग साउंड यूज करना है, कहाँ पे शॉर्ट साउंड यूज करना है, आपको ये पहला मालूम होना चाहिए था। क्लियर। तो हमको अभी हम क्या समझ रहे हैं कि दो वॉल जब साथ में चल रहे हैं, मैं बताती हूँ, देखिए यहाँ पे एक एक दो आदमी ड्रॉ कर लीजिए। इसमें ये मान लीजिए इसमें ए आदमी है और इसमें ई आदमी है। दो वॉल है, ये ए है, ये ए है। When two walls are walking, दो वॉल साथ में चलते हैं तो पहला वाला अपना नाम बोलेगा, दूसरा वाला चुप बैठेगा। यानी कि ई जो है हमेशा चुप बैठेगी। ई जो है अपना नाम नहीं बोलेगी, अपना साउंड लॉन्ग भी नहीं बोलेगी, शॉर्ट भी नहीं बोलेगी। ई जो है साइलेंट रहेगी। ओके, इसीलिए ई का जो है मैजिक की बोलते हैं इसको, या तो स्प्लिट डायग्राफ बोलते हैं। तो यहाँ पे यही लिखा है मैंने, when two walls are walking, the first one does the talking। फर्स्ट वन माने क्या, यहाँ पे पहले आगे वाला जो आएगा वो ही अपना नाम बोलेगी। जैसे आपने देखा होगा यहाँ पे आई ई है, आई आई साउंड हुआ था यहाँ लॉन्ग नेम। ओके, मोस्टली पहला वाला अपना नाम बोलेगी। क्लियर। तो हमने यहाँ पे यही देखा था, हमने अभी तक हमने यही कवर किया है। तो हम अभी समझ में आ गया। तो पहला वाला क्या करेगा, जब दो वॉल साथ में चल रहे हैं तो पहला वाला क्या करेगा, अपना नाम बोलेगा। इतना ही याद रखने का है, उसी को ही मैं इसीलिए आपको इतना दिन से बोल रही थी कि दो वॉल वाले वर्ड्स मत लिखिए, मत लिखिए, क्योंकि अगर लिखोगे तो पढ़ना नहीं आएगा। ओके, अभी हम दो वॉल्स के वर्ड यहाँ पर आपने नोटिस किया होगा तो मैंने सब सीवीसी वर्ड्स ही लिखे हैं। इफ यू वुड हैव नोटिस्ड, आई हैव रिटन ओनली सीवीसी वर्ड। सीवीसी वर्ड माने क्या, इधर एक कॉन्सोनेंट है, इधर एक वावल है, इधर एक कॉन्सोनेंट है, बराबर। तो आई हैव रिटन ओनली सीवीसी वर्ड्स ऑल ओवर हियर। यहाँ पे दो वॉल है क्या, नहीं है। मगर हम क्या करने अभी वाले हैं, इसी वर्ड्स को हम स्प्लिट डायग्राफ में बदलने वाले हैं। जो सीवीसी पैटर्न में है उसको हम सीवीसीबी ऐसे पैटर्न में बदलने वाले हैं। कैसे, क्योंकि हम मैजिक करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं हम मैजिक करने वाले हैं। ओके, टेक्नो स्पार्क करके कौन लॉग इन कर रहे हैं। टेक्नो स्पार्क आपका नाम क्या है, इन्फिनिक्स। कल भी बोला था मैंने, इन्फिनिक्स करके आपका जूम में बता रहे हैं, आपका नाम क्या है। अगर आप नाम नहीं बोलोगे तो आपको अटेंडेंस नहीं देंगे हम। ओके, चलिए, अभी आपको समझ में आया। एनी डाउट्स, अभी डाउट है तो डी टाइप कीजिए वापस। ये क्लियर है मैं क्या बोलना चाह रही हूँ। जब दो वर्ड साथ में चलते हैं तो पहला वाला अपना नाम बोलेगा, साउंड नहीं बोलेगा, और दूसरा वाला चुप बैठेगा। क्लियर। अभी आप एग्जाम्पल से और अच्छी तरह समझ पाओगे सुनीता सिंदूरी। ओके, सुनीता जी, आपको डाउट है, ठीक है, आपको क्या डाउट है आप अनम्यूट करके बाद में पूछ सकते हो, मगर आपको एग्जाम्पल से आपको और अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। ओके, अभी यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देखिए अभी हम मैजिक ई को लेके आने वाले हैं। देखिए यही है मैजिक ई। मैजिक ई अपना जादू करके, जो यहाँ पे देखिए अभी मैंने इस यहाँ पे मैजिक की लगा दी, मान लीजिए ये अभी तक क्या रहा, क एन कैन रहा। अभी मैजिक की बिना क्या रहा, क एन कैन रहा।
मगर मैजिक ई लगाने के बाद इसने ई ने अपना जादू इस पर कर दिया। क्या कर दिया? ए पर। और ए ने क्या किया? अपना लॉन्ग साउंड बोला। तो क्या हो जाएगा? क एन, केन। कैन बन गया केन। क्यों बन गया? क्योंकि ई ने अपना जादू ए के ऊपर क्या कर दिया, और ए को बोला बेटा आप है ना अपना साउंड मत बोलो, अपना नाम निकालो, चलो चलो मैजिक हो रहा है अभी। ठीक है, तो बच्चों को ऐसे सिखाओ। आप भी ऐसे ही समझो कि जब भी ई वहां पे लगती है या दो वॉल आप साथ में नहीं देखे, इसको ही स्प्लिट बोलते हैं। क्यों स्प्लिट बोलते हैं? यहाँ पे देखिए, क्यों इसको स्प्लिट बोलते हैं? क्योंकि एक कॉन्सोनेंट इन दोनों को अलग कर रहा है, इसीलिए इसको स्प्लिट डायग्राफ भी बताया जाता है। और ई अपना मैजिक इस वावल पे करा जा रहा है, इसीलिए इसको मैजिक ई भी बताया जाता है। आप किस तरीके से समझना चाहते हो समझो। इसको स्प्लिट डायग्राफ, दोनों नाम आप मगर आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि अगर कोई बोलेगा कि स्प्लिट डायग्राफ है तो आपको ये क्या मैम ने सिखाया नहीं करके आपको नहीं होना चाहिए। तो दोनों ही नाम हम बच्चों को सिखाते हैं। और ई लास्ट में आए तो उसको मैजिक ही बोलते हैं। ई क्या करती है? अपना मैजिक इस पर आगे वाले वावल पर करके उसको अपना बोलता है साउंड मत निकालो भाई, अपना नाम बोलो, नाम बोलो। तो अभी देखिए, अभी ये पहला क्या किया था? क उसका शॉर्ट साउंड बोला, क एन, कैन था। जैसे ही मैंने ई लगा दिया, ई ने अपना मैजिक किया और ये क्या बन गया? ए बन गया। क एन, केन। अभी हमने यहाँ पर जो पढ़ा वो यहाँ पे लागू हो रहा है? यस और नो? अभी समझ में आया बेटा आपको? जिसने डाउट बोला था सुनीता जी, अभी समझ में आ गया? क्लियर है तो सुनीता जी क्लियर करके बोलिए। अभी बाद में वापस अभी देखिए, ये अभी क्या था? ब इट। अभी क्या है? इसने अपना शॉर्ट साउंड बोला, यानी अपना साउंड निकला, ब इट, बिट हुआ। जैसे ही यहाँ पर ई लग गया, इसने इस पर जादू करके बोला नहीं नहीं तुम अपना लॉन्ग साउंड बोलो। तो ब आइट, बाइट हो गया। हो गया ना बाइट? बिट हो गया बाइट। करेक्ट हो गया ना? बिट हो गया बाइट। तो जब भी दो वॉल आते हैं और खास करके ई जब लास्ट में आए, तो ध्यान रखें कि आगे वाला वॉल जो है आप अब उसका नाम पढ़ोगे, उसका साउंड नहीं निकालोगे। ओके, रेणु देवी बोल रहे हैं डाउट। क्या डाउट है बेटा? वापस एग्जाम्पल से समझिए, फिर भी डाउट आया तो रेणु देवी मैं वापस एक एक एग्जाम्पल में समझा रही हूँ आपको। अगर वापस डाउट आ रहा है तो मुझसे पूछिए लास्ट में। अभी ये क्या पढ़ेंगे हम? ट, अब, टब। ये क्या किया? अम्ब्रेला, उसका साउंड निकाला। जैसे ही मैंने ई निकाल दिया, ई लगा दिया, तो यहाँ पर क्या हुआ? इसका मैजिक इस पर गया और ये क्या हुआ? ट्यूब, ट्यूब बन गया, टब बन गया ट्यूब। क्लियर? क्या हुआ? ई ने अपना मैजिक किया, तो यहाँ पे अभी मैजिक कर दिया तो ये बाइट बन गया, ये टब बन गया ट्यूब। क्लियर? अभी ये क्या था? ह, ऑप, हॉप। यहाँ पे क्या था? ओ करके अपना शॉर्ट साउंड बोल रहा है। जैसे ही मैंने मैजिक की लगा दिया, उसने क्या किया? इसको बोला बेटा तू अपना साउंड मत निकाल, अपना नाम बोल। ह, ओप, होप। वाकई में मैजिक लग रहा है ना बेटा? इजंट इट अ मैजिक? यस। आज तक क्या आपको ये रूल मालूम था? नो। किसी हम लोग रट्टा लगा के पढ़ते आ रहे हैं, HOP होप, COP कोप। हाँ, ऐसे ही पढ़ते आ रहे बेटा। यस। किसी को मालूम नहीं था, ज्योति सोनी जी बोल रहे नहीं मालूम था। तो ये बहुत ही इजी बना देता है बच्चों को। जैसे ही बच्चों को ये ओ का साउंड सुनाई देता है, तो बच्चे है ना क्या करते हैं? ऐसे और ऐसे लिख देते हैं, ओप, ऐसे लिख के यहाँ पे ई डाल देते हैं, क्योंकि यहाँ पे ओ का लॉन्ग साउंड आया था। ओके। आप बोलोगे कि ओ का हमने ये भी तो पढ़ा था, ये भी ओ पढ़ा था, जैसे कि बो में पढ़ा था, रो में पढ़ा था। तो बच्चा ऐसे भी लिख सकता है, ह ओ प, ऐसे भी लिख सकता है। तो उसको हमको समझाना बेटा, यहाँ पर मैजिक ही आएगा बेटा। तो बच्चा ह ओ प ऐसे लिखेगा। मगर लिख तो पा रहा है और आप पढ़ तो पा रहे हो।
बिल्कुल लिखे बिना, आगे नया वर्ड डिक्टेशन देने से भी बच्चे साउंड करके बहुत अमेजिंगली लिख देते हैं। फिर आपको इतना ही बताना है कि यहाँ पे मैजिक ही आएगा, यहाँ पे WO नहीं आएगा। क्लियर? यस। सो लेट्स गो टू द नेक्स्ट। तो अभी हम क्या, यहाँ पे देखिए, अब ये क्या है, हो गया, रॉब हो गया, रॉब। सुनीता सिंदूरी ने क्लियर बोल दिया है। रेणु देवी, अगर आपको अभी तक डाउट है तो वापस डी टाइप कीजिए, क्लियर हो गया तो क्लियर टाइप कीजिए। रेणु देवी जी, ये ऑब, रॉब, ये अपना करके अपना ये क्या बोल रहा है, नाम बोल रहा है, आई मीन साउंड बोल रहा है। अभी जैसे ही हम ई लगा देते हैं, इसने इसका मैजिक किया उस पर, और ये क्या बन गया, रॉब, रोब, रॉब ब्रो, रॉब बन गया रोब। यस मैम, समझ में आया, रेणु देवी बता रही है, वेरी गुड। अभी अग, हग, हग है, अग, ये क्या हुआ, अग। जैसे ही मैंने ई लगा दिया, अब ये बन गया लॉन्ग साउंड, ह यूज। अभी ये जी क्यों ज पड़ा, जी, जी तो साउंड ग है ना बेटा। अभी जी ने क्यों ज साउंड किया, वो अभी हम जैसे सी है ना, जैसे यहाँ पे बोर्ड रब कर रही हूँ, जैसे सी है ना, EIY के पास आता है तो स साउंड करता है, वैसे ही जी जो है EIY के पास आता है तो वो ज का साउंड निकालता है। ये रूल आपको सीखना है। ओके, ये भी और वर्ड्स देखेंगे हम। जैसे सी है ना, हमने ऑलरेडी रूल पढ़ चुके हैं, EIY के पास आता है तब स का साउंड निकालता है, वैसे ही जी जो है EIY के पास आता है तो ज। जैसे कि यहाँ पर ये था ग, यहाँ पे उसने ग का साउंड ही किया था, हिंदी वाला ग। जैसे ही ई आ गई है, उसने क्या किया, ज का साउंड निकाल दिया, क्योंकि रूल के हिसाब से क्या है, जी जो है जब भी EIY के पास आता है तो ज का साउंड निकालता है। क्लियर? यस। ओके, तो ये जो है, ये सब आपने जब डायग्राफ आपने सब सिखा दिया बच्चों को, उसके बाद आप मैजिक की को सिखा सकते हो, और उनको ये भी ऑल्टरनेट स्पेलिंग में आएगा। दिस ऑल्सो विल कम इन ऑल्टरनेट स्पेलिंग। मैं कैसा है आपको समझाऊंगी। एक अब कब हो गया, जैसे ही ये मैंने ई डाला तो यहाँ पर क्या हो गया, क्यूब, क्यूब हो गया, करेक्ट, क्यूब। ये हो गया इट, यहाँ पे शॉर्ट साउंड हुआ था, तो मैं यहाँ पे जैसे ही मैजिक की डाल रही हूँ, ये बन जाता है लॉन्ग साउंड, काइट, काइट। इसलिए आपको पहले ही बताया था, याद है कि मैं बताऊंगी आपको कहाँ पर वो शॉर्ट साउंड करता है, कहाँ पर लॉन्ग साउंड करता है, मैं बाद में बताऊंगी, आपको बोला था। यही वजह है, क्योंकि स्लोली आपको प्रैक्टिस करने के लिए, ग्रेजुअली वी हैव टू टेक देम टू दीज टाइप ऑफ वर्ड्स। शुरू में ही आप ऐसे सिखा दोगे तो बच्चों को कंफ्यूज होगा। ऑल राइट, एनी डाउट सो फार? तो आपने सी रूल देख लिया है, जी रूल देख लिया है, जी का वर्ड्स और भी हम देखेंगे, मगर अभी एक वर्ड आ गया तो मैं आपको तुरंत ही साथ समझा रही हूँ। ओके, बच्चों को ऑलरेडी एस रूल, सी रूल और जी रूल समझा के ये वाला लाइए, नहीं तो सडनली लेके आओगे तो बच्चों को कंफ्यूज होगा। अब ये देखियो, क आ ट, यहाँ पर है, जैसे ही मैंने ई डाल दिया, क यूट, क्यूट, इसका मैजिक आ गया और ये लॉन्ग बन गया, क्यूट, कट बन गया, क्यूट। ओके देन, क ऑप, ये है, और यहाँ पे ई लगा दिया तो क ओप, कोप, ओ ही ओ है, मगर वो कैसे साउंड में फर्क आ रहा है देखिए, कभी बन रहा है, कभी ओ बन रहा है। क्यों ओ बन रहा है, क्योंकि वहां पे मैजिक ई लग गई, इसीलिए। ओके, अभी अगला यहाँ पर लगा दिया तो ये प आइप, पाइप हो गया, पहले क्या था, पिप था, अभी पाइप बन गया। यहाँ पे
आइड, हाइड था, अभी मैंने ई लगा दिया तो, अभी हिड था, ई लगा दिया तो ह आइड, हाइड। एनी डाउट्स? ओके, तो यहाँ सब हमने मैजिक ई लगाई है। ई ई मैजिक लगते ही जो आगे वाला वॉल है अपना नाम बोल रहा है, अपना साउंड नहीं निकाल रहा है। या तो ऐसे भी बता सकते हो, आगे वाला वॉल अपना शॉर्ट साउंड नहीं बोल रहा है, लॉन्ग साउंड बोल रहा है। इज इट क्लियर? एनी डाउट सो फार? नो डाउट्स? डाउट है तो डी टाइप कीजिए, अभी तक भी डाउट है तो लेट मी नो। यस, नो डाउट, right, very good. Okay, have you copied it down? Shall we go for more words? Okay, shall we go now? अभी यहाँ पर मैंने आपको सब मिक्स किया है। ए वॉल देखा आपने, ई वॉल देखा आपने, यू वॉल हो गया, ओ वॉल हो गया। तो सब तरीके के वॉल्स आपने देख लिए। ए आई ई ई सिर्फ नहीं देखा है, वो मैं बताऊंगी आपको, मगर बाकी सब के कॉम्बिनेशन देख लिया। इसका मतलब क्या है, तो मैंने आपको ए डैश ई बता दिया है, ओके, यू डैश ई बता दिया है, आई डैश ई बता दिया है, ओ डैश ई। ये डैश क्यों है? यहाँ पे कोई भी कॉन्सोनेंट आ सकता है। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पे सी लिख के यहाँ पे के लिख रहे हैं, तो ये क्या हुआ, क एक। यहाँ पे ए क्यों बोला? क्योंकि ये मैजिक की आ गई। ओके, राइट। सो यहाँ पर इसको ही इसलिए स्प्लिट डायग्राम बोलते हैं, क्योंकि ये दोनों वॉल को एक कॉन्सोनेंट उनको अलग कर रहा है, इसीलिए स्प्लिट डायग्राफ। डू यू गेट इट? Two consonant are being separated by, I mean, two walls are being separated by a consonant. That is why it is called as a split digraph. And E makes the magic on the previous wall. That's why it's called as a magic E. Is it clear? In everything you will get E. So that's why it's called a magic E. So E every time will be silent. It will not tell its name. It will not tell its sound. Only these will tell all its long sound. So let's see for more examples. All right. Okay. I hope this is clear. तो आज आपने एक रूल भी सीखा, जी का रूल सीखा आपने। जी कैसा, आई ई आई एंड वाई के साथ आता है, तो जी कैसा अपना साउंड ज निकालता है, ग नहीं बोलता है। करेक्ट? ओके, चलिए, तो अभी हम और एग्जाम्पल से सीखेंगे। अभी हमने सीखा था कि ए का जो है ए आई ए वाई, करेक्ट। और दूसरा क्या ऑल्टरनेट स्पेलिंग है? ये भी ए है, ये है। तो कितने तरीके के ए हैं? कितने तरीके के ए हुए? ए आई बी आगे, जैसे कि पेन, पे, अभी केक। तो इस सब जगह पे ए जो है अपना लॉन्ग साउंड बोल रहा है। करेक्ट? ए के तीन तरीके के ऑल्टरनेट स्पेलिंग बोल सकते हैं, ऑल्टरनेट स्पेलिंग। तो ये ऑलरेडी हम सीख चुके हैं पहले ही, ये भी सीख चुके हैं, ये आज हमने देखा था। करेक्ट? तो अभी ए का जो ऑल्टरनेट स्पेलिंग के वर्ड्स हैं, आप लोग चैट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं कुछ, जैसे कि मैंने यहाँ पे केक टाइप किया है। ए के ऑल्टरनेट स्पेलिंग्स टाइप कीजिए, मैं देखूं। जैसे कि ग एम, गेम, स एम। इसमें सिर्फ आपको ए डैश ई ये वाला ही आपको टाइप करना है, और कोई वावल नहीं है। वेरी गुड, मंजरी बोल रहे हैं मेक, सेक, लेक। ओके, हाँ, रेणु गुप्ता आप काइट टाइप कर रहे हैं, मुझे आई नहीं चाहिए, मुझे ए वाला सिर्फ ही चाहिए। रेणु गुप्ता जी,
आप आई टाइप कर रहे हो, हाँ वेरी गुड, सेल, मंजरी जिंदाल बोल रही है सेल, वेरी गुड। मुझे सिर्फ अभी हम लोग सिर्फ ए डैश ई का वर्ड्स देख रहे हैं। अभी पिछला हमने सब तरीके से स्प्लिट डायग्राफ देखा, मगर आप इतना देखो कि ए डैश ई वाले कितने डायग्राफ आप आई मीन लिख सकते हो, स्प्लिट डायग्राफ कितने वर्ड्स आप लिख सकते हो। चलिए लिखिए लिखिए, अभी ये पढ़िए, ये देखिए ये एप हुआ, ए प, ये क्या हुआ, ये मैजिक डालिया तो इसने अपना साउंड बोला, नाम बोला है एप। नेक क्या होता है बेटा संदीता, नेकड होता है, नेक नहीं होता, नेकड माने नंगा है करके, नेकड। नेल में देखिए रिंका पटेल, देखिए अभी देखिए, वेरी गुड रिंका पटेल, आपने नेल करके ये लिखा है, मगर नाखून का स्पेलिंग जो है ये वाला आएगा। तो आपने क्या किया, ये वाला ए लिख दिया, मगर आपको लिखना है ये वाला नेल। समझ में आया, तो बच्चा कभी कभी ऐसा लिखेगा, वेरी गुड, क्योंकि आपको ए का साउंड सुनाई दिया ना, इसलिए आपने नेल ऐसे लिखा। तो मैं समझ गई कि आप नेल बोलना चाह रहे हो। फिर हम बोलेंगे बेटा यहाँ पे स्प्लिट डायग्राफ नहीं आएगा, यहाँ पे वॉल टीम जो है ए आई वाला आएगा, नेल। यस ज्योति सोनी जी, गेट, वेरी गुड, गेट, वेरी गुड। तो गेट, ओके, रेट। ठीक है, यहाँ पे मैं बोर्ड रख करके और लिख रही हूँ। तो आपको रट्टा लगाने की जरूरत नहीं है, नेल का स्पेलिंग NAIL, नेल। आपको सिर्फ इतना बताना है कि बेटा ये स्प्लिट डायग्राफ नहीं आएगा, AI वाला नेल आएगा। तो यहाँ पे देखिए ये क्या है, पढ़िए। सेब क्या होता है बेटा, वो हिंदी वर्ड होता है रिंका पटेल, सेब करके, ओके। तो स्लेट, स्लेट, ओके। तो हमने लिखा रेट, और लिखिए वर्ड्स, ये देखिए। अभी वापस यहाँ पे देखिए, जी जी जो है ज का साउंड कर रहा है, या क्योंकि जी किसके आगे आ गया, ई के सामने आ गया, तो इसलिए इसको ए ग नहीं पढ़ते हैं, इसको क्या पढ़ते हैं, एज, एज, रेज, ओके, पेज, वेरी गुड। वर्षा राय से प्लेट, वेरी गुड, लेट, तो लेट हो गया। यहाँ पे देखिए लेट, लेट हो गया, और एट भी लिख सकते हो आप। एट हो गया, लेट हो गया, प्लेट हो गया, स्लेट हो गया, मेट हो गया, मेट भी लिख सकते हैं हम। मीट, ओके। ओ मनोरमा जी क्या लिखा आपने, रेज लिख सकते हो, क्रेज क्या होता है बेटा, रेज, हेट, वेरी गुड। मंजरी जिंदाल सेस हेट, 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 हेट। ज्योति सोनी सेस बेक, वेरी गुड, बेक। So I'm writing it here, bake. टेक, ज्योति सोनी सेस टेक, वेरी गुड, टेक, ओके। तो यहाँ लिख रही हूँ टेक, ओके, लिख लीजिए। और भी बहुत सारे वर्ड्स हैं, लिखिए लिखिए, देखो मैं, चलिए फटाफट लिखिए। मैं लिखूं और यहाँ पे बोर्ड रख कर सकती हूँ। गेट ऑलरेडी लिखा हुआ बेटा, वर्षा राय, गेट इज ऑलरेडी रिटर्न। मनोरमा जी लेट ऑलरेडी लिखा हुआ है, यहाँ पे देखिए। तो मैं यहाँ पे बोर्ड रख के और लिख रही हूँ, देखिए यहाँ पे। अभी देखिए प्लेन जो है, इंग्लिश में ये भी प्लेन है, ये भी प्लेन है। ये वाला प्लेन एरोप्लेन है, और ये वाला पॉइंट जो जमीन है प्लेन करके बोलते हैं, ओके। माउंटेन, प्लेन्स ऐसा बोलते हैं ना, जब ये, तो ये भी ए यूज होता है, ये भी यूज होता है। तो कब कौन सा है, आपके कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से आपको स्पेलिंग लिखना है। जब आप प्लेन्स की, गंगा फ्लोस डाउन द हरिद्वार प्लेन्स ऐसे करके, हरिद्वार की भूमि में आके फिर जाती है करके प्लेन्स, जब आप तो आप बोलना है तब आप ये प्लेन बोलोगे। जब एरोप्लेन की बात करें तब आप ये प्लेन की बात करोगे। वेरी गुड, संगीता देवी सेज फेम, वेरी गुड, फेम। मंजरी जिंदाल सेज फेक,
रिंका पटेल, आपने वेट लिखा है बेटा, वेट में ये आएगा बेटा, वेट में देखिए ये आएगा, आपने वेट करके ये लिखा है, तो ये गलत है, ये सही है। मगर आपका जो वेट बोलना चाह रहे हैं मुझे समझ में आ रहा है ना, तो आपको सिर्फ यहाँ पे करेक्शन करना है कि वेट का स्पेलिंग ये नहीं है, ये है करके। ओके। केम, वेरी गुड। रिंग रेणु गुप्ता से केम, तो ये वाला गलत है। केम, यस, रेणु गुप्ता से केम। केक ऑलरेडी लिखा हुआ है मनोरमा जी, ज्योति जो सोनी लेट ऑलरेडी लिखा हुआ है। ज्योति सोनी चैट कैसा इसमें आएगा बेटा, चैट में कहा मैजिक ही आ रहा है, नहीं आ रहा है ना, वो गलत होगा आपका। ओके, तो हुआ गेम, और क्या वर्ड्स लिखिए। बहुत बढ़िया लिख रहे हो सब लोग, वेरी गुड। ये देखिए, ये पढ़िए। स्टेज, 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 राइट, स्टेज। वर्षा राय से प्लेस, करेक्ट, वेरी गुड, प्लेस। ये देखिए प्लेस, यहाँ पे क्यों स कर रहा है, क्योंकि सी के पहले क्या, सी के आगे क्या आ रहा है, व्हाट इज कमिंग बिफोर सी, ई इज कमिंग, सो सी विल नॉट से के क साउंड, सी विल से स साउंड, प्लेस, प्लेस, इसलिए सी यहाँ पे स करके पढ़ते हैं। ओके, प्लेस। रेणु गुप्ता, चेट क्या होता है बेटा, नेम, वेरी गुड, मनोरमा सेस नेम, वेरी गुड, नेम, नेम, नेम। तो आपको स्पेलिंग आता है करके मत लिखिए, ब्लेंड करना आ रहा है, देखिए आप ये सब इतने सारे वर्ड्स में ये रूल जो है अप्लाई होता है, तो हम रूल के साथ बहुत सारे मैजिक से स्पेलिंग पढ़ सकते हैं। वेरी गुड, रेणु गुप्ता से डेट, वेरी गुड। See, now we are getting a beautiful, very good. Date, date, date. तो आप लिखने के टाइम में बच्चे क्या करेंगे, अभी मान लीजिए लेक लिख रहा है तो ल एक लिखेगा, एक यहाँ पे ए का साउंड आया इसलिए यहाँ पे एक मेज मैजिक ए डाल देगा। ओके, डिफॉल्टली वो मैजिक ही आ जाएगा क्योंकि ए ने अपना नाम बोला है। ओके, अभी ये वाला मेड लिखिए, मेड। ओके, वेरी गुड, वर्षा राय सेज फ्रेम, वेरी गुड, वर्षा राय सेज फ्रेम, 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 मेड देखिए, मेड, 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 राइट। सो बहुत सारे वर्ड्स हमने लिख लिए हैं। ओके, यहाँ पे और वर्ड्स लिखना है, लिख सकते हैं, बहुत सारे वर्ड्स हैं, देखिए ग्रेड, ग्रेड, ग्रेड। ओके, सेम ऑलरेडी लिख चुके हैं मनोरमा जी, आई डोंट रिमेम्बर मगर फिर भी सेम। ओके, एनिमल को टेम करना, टेम, टेम, टेम। लेम, बहुत लेम एक्सक्यूज मत देना, एक्सक्यूज यानी कि बहुत फालतू का एक्सक्यूज मत देना, लेम एक्सक्यूज, डोंट गिव मी लेम एक्सक्यूज लाइक दैट। वेरी गुड, मंजरी जिंदाल सेज केज, केज ऑलरेडी दिख चुके हैं, आई डोंट नो, केज, पेज, रेज, स्टेज, ऑल दिस यू कैन राइट। वेज भी लिख सकते हैं, वेज, वेज। लेम ऑलरेडी लिख चुके हैं मनोरमा जी। ओके, सो वी सॉ लॉट ऑफ ए स्प्लिट डायग्राफ, तो ये वाले इतने सारे वर्ड सिर्फ ये ए स्प्लिट डायग्राफ देखे थे हम। तो अभी हम आई ई के वर्ड्स देखें हम, शैल वी गो फॉर द आई ई वर्ड्स। अभी आप लिखो आई और स्प्लिट डायग्राफ ई के वर्ड्स, अभी ध्यान में रखो आपको क्या आना चाहिए, आई आना चाहिए। ओके, राइट, लेट्स डू इट। मैं बोर्ड रब कर रही हूँ बेटा। आई के वर्ड्स देखते हैं हम। ओ वेरी गुड, वेरी गुड, इसीलिए मैं बोलती थी, सीता राजभर ने लिखा है आइस, इसीलिए बच्चों को हम आई, ई फॉर आइस करके नहीं पढ़ाते हैं, ई फॉर इग्लू करके पढ़ाते हैं हम, क्योंकि आइस में क्या है, आई का साउंड, आई का लंबा साउंड आ रहा है, मगर साउंड सिखाने के टाइम में आप ई फॉर इग्लू सिखाओगे, क्योंकि इक का साउंड यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे आई आई आ रहा है, इसलिए आई फॉर आइसक्रीम नहीं सिखाना चाहिए।
ओके, आई फॉर आइसक्रीम क्यों नहीं सिखाना चाहिए? क्योंकि आई में क्या आ रहा है? आई का आइस, आइस में क्या आ रहा है? अब आई का लॉन्ग साउंड आ रहा है। ओके, वेरी गुड, दिस वन। नाउ रेणु गुप्ता सेज काइट एंड ज्योति सोनी सेज बाइट। ओके, and Manorama says time. Very good, very good, very, very interactive. Today the session is very interactive. Varsha Rai says fine, wine, and then Renu Gupta says kite. Jyoti says bite, and again Jyoti Soni says kite. Okay, let me see. I have written. I think I've told everyone whatever they. Varsha Rai says line. Okay, life. Manjari Jindal says life. Very good, very good. And then, and Sita Rajpur says like, Manorama says nice, very good. Line already लिख चुके हैं. पूजा देवी says line, Manorama says mine. फिर सीता देवी, संगीता देवी आप वाइफ बताना चाहते हो लगता है मुझे. ओके, मगर एफ के बदले टी टाइप किया लगता है. फिर पाइप, वेरी गुड. रेणु गुप्ता सेज पाइप, बाइट. तो देखिए सब जगह पे आई जो है अपना लॉन्ग साउंड बोल रहा है, यानी कि नाम बोल रहा है. क्यों बोल रहा है? क्योंकि ई ने अपने क्या बोला है? लाइट नहीं है इसलिए हम नहीं जुड़ पाए मैम. इंदु पटेल जी, नो प्रॉब्लम. आप वीडियो वापस देखिए तो आपको समझ में आ रहा है. तो इतना ही बता रहे हैं हम लोग कि जब दो वॉल साथ में आ रहे हैं तो पहला वाला अपना नाम बोल रहा है, यानी कि उसका लॉन्ग साउंड बोल रहा है. ओके, आई का लॉन्ग साउंड क्या है? आई है. शॉर्ट साउंड क्या है? ई है. तो ई करके नहीं बोलेगा, आई करके बता रहे हैं. तो आप यहां से समझिए इंदु पटेल जी. ओके, माइस करेक्ट. यहाँ पे क्यों स कर रहा है? क्योंकि सी के आगे क्या लगा? ई लगा. ओके, इसलिए इस करके पढ़ने का माइस. सीता राजभर बता रहे हैं वाइट, वेरी गुड, वाइट. और हाइक बता रहे हैं मंजरी जिंदाल. Very good. See, so many words we are able to write in IE words now. Correct? So I का alternate spelling जो है IE होता है. लाइफ लिख लिया है आपने, आइस लिख लिया है, वाइट लिख लिया, लाइन लिखिए. अभी ये देखिए ये क्या है? ये क्या है? आइस, प्राइस. प्राइस में भी दो तरीके के स्पेलिंग होते हैं. ये वाला जो है प्राइस, जो मेडल वेडल जीतते हैं, ये वाला जो है कितने का है पूछने के टाइम में ये प्राइस यूज होता है. तो दो तरीके के प्राइस होते हैं, मीनिंग अलग अलग होता है ना. राइस, वेरी गुड. राइस, मनोरमा सेज राइस. ओके, so lot of words are there in IE. Yes, I will rub and write IE words, more IE words. See, you can write dice, the ice. यहाँ पे क्यों स बोला? सी के आगे क्या लगा? ई लगा, इसलिए क नहीं बोलने का. इसको ड आई क करके डाइक नहीं पढ़ने का, डाइस पढ़ने का. क्योंकि सी के आगे क्या लगा? आप ही देखिए, जो भी रूल हमने पढ़ाया है वो सब अप्लीकेबल हो रहा है. और आप अपने आप, ऐसा नहीं कि मैंने जो जो इसमें अप्लाई होता है वर्ड्स लिख रही हूँ, आप लिख रहे हो. और वो आपने जो चैट बॉक्स में लिखा है मैं वर्ड्स लिख रही हूँ. तो देखिए सब में ये रूल अप्लाई हो रहा है. ओके, टाइम, टाइम ऑलरेडी लिखा है बेटा. ओके, तो और वर्ड्स लिखिए देखो मैम. दुल्हन को क्या बोलते हैं? दुल्हन को ब्राइड. तो क्या है? ब र आई ड. आई लिखा है यहाँ पे, तो डिफॉल्ट मैं यहाँ पे एक मैजिक की डाल दूंगी, ब्राइड. हाँ हाँ, वेरी गुड. सीता राजपुर लिख रहे हैं नाइट. वेरी गुड, नाइट, राइट. मगर यहाँ पे आई का साउंड क्यों कर रहा है? ये IGH कर रहा है. न आई ट. तो ये जो है ट्रायग्राफ है, तीन साउंड का जो है ट्रायग्राफ है, ये हम बाद में पढ़ेंगे. तो यहाँ पे आई का साउंड आ रहा है, बराबर है, वेरी गुड. मगर यहाँ पे अभी हम क्या पढ़ रहे हैं? स्प्लिट डायग्राफ का आई पढ़ रहे हैं. हम आई का साउंड सिर्फ नहीं पढ़ रहे ना बेटा.
तो ये यहाँ पर लागू नहीं होगा। हालांकि ये भी आई का साउंड करता है, इसको ट्रायग्राफ बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर तीन तरीके के साउंड्स हैं, तीन अक्षर हैं जो एक साउंड करता है। ये हम बाद में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे नहीं आएगा सीता जी, मंजूरी जी। ओके, मनोरमा जी बोल रहे हैं साइट, वेरी गुड, साइट आएगा, वेरी गुड। ओके, व्हाट अबाउट दिस वन, रीड। मुझे बहुत गर्व है, आई टेक प्राइड इन टेकिंग दिस फोनिक्स क्लास। आई टेक प्राइड टू से दैट माय स्टूडेंट्स ऑल आर डूइंग अ गुड जॉब। प्राइड, प्राइड, प्राइड। माइक, संगीता देवी से माइक, माइक। साइड, साइड। स्लाइड, स्लाइड। ओके, सी हाउ यू आर गेटिंग टू राइट वर्ड्स, वेरी गुड, वेरी गुड। गाइस क्या होता है बेटा, रिंका पटेल, गाइस को आप ऐसे लिखोगे, गाइस स्पेलिंग ये नहीं है। मुझे अच्छा लग रहा है रिंका पटेल जी, आप बहुत जोड़ जोड़ के पढ़ रहे हो, इसलिए आप ऐसे लिख पा रहे हो, वेरी गुड। रिंका पटेल वंडरफुल, कीप इट अप, ऐसे ही साउंड्स करके लिखिए। तो आप स्पेलिंग है ना, आपको आता है करके नहीं लिख रहे हैं, आप लिटरली उसको ब्लेंड करके लिख रहे हो, इसलिए आपको ऐसा आ रहा है, वेरी गुड रिंका पटेल। बाइक, रेणु गुप्ता, बाइक ऑलरेडी लिख चुके हैं हम। सुनीता सिंदूर, ये क्या लिखा है आपने, नेस करके। नाइस ऑलरेडी लिख चुके हैं हम, फिर भी लिखती हूँ चाहिए तो, नाइस, नाइस, नाइस। लाइस, लाइस माने जो सर पर जू होते हैं, लाइस, लाइस, लाइस। इंग्लिश में ये भी लाइस होता है। तो ये आई, ये तो लेटने का लाइस है, या झूठ बोलने का लाइस भी होता है, मगर ये जो है, मैं हमने आई ई को हमने डायग्राफ में पढ़ा था, आई ई का स्पेलिंग। ओके, और वर्ड्स है, लिखिए, कम ऑन। सो एनी डाउट सो फार, सो फार एनी डाउट्स। पाइन, पाइन, लाइन, माइन, वाइन, सब लिख दिया है। ओके, नाउ रीड दिस वन। ये पढ़िए, क्या है, श है, यहाँ पे आई है, ये एन है, ये मैजिक की, शाइन, शाइन। ओके, ये पढ़िए, देखिए, स्म, समा नहीं पढ़ने का, स्म, स्म, आइल, स्माइल, स्माइल। ओके, स्माइल, सो शाइन, स्माइल। ओके, नेक्स्ट, एनीथिंग एल्स, ऐसे वर्ड्स लिखिए, देखूं मैं। स्लाइमी, स्लाइम, स्लाइम माने बहुत जो सॉफ्ट रहता है, gooey रहता है, स्माइल, स्माइल। स्लाइम, आई मीन स्लाइम, लाइम। ये देखिए, ये पढ़िए, क्राइम, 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 मैजिक की, सो सब जगह आपको मैजिक की है। ओके, और लिखिए वर्ड्स, देखो मैं। प्राइम, प्राइम मिनिस्टर जब लिखना होता है हम, प्राइम। बेटा इंदु पटेल, स्लिप में कैसा आएगा बेटा, स्लिप में कहाँ पे मैजिक की आ रहा है बेटा, यहाँ पे मैजिक की नहीं है ना, ये तो स्लिप है ना बेटा। हम क्या पढ़ रहे हैं, हम लास्ट में ई में एंड होने वाले वर्ड्स, जो मैजिक करने से जो आई है, उसका लॉन्ग साउंड बोलने वाला पढ़ रहे हैं। ओके, और मनोरमा जी, टाइटल में कहाँ ऐसा आ रहा है, टाइटल में नहीं आ रहा ना बेटा, वेरी गुड राशा, राइट से स्ट्राइक, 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 स्ट्राइक। फाइन ऑलरेडी लिख चुके हैं सीता राजभर, स्ट्राइक, स्पाइक, स्पाइक, स्प, इसने अपना मैजिक किया तो आई ने अपना नाम बोला, स्पाइक, स्पाइक। स्पेस, वेरी गुड मंजरी जिंदाल, स्पेस। देखिए, स्प, यहाँ पे इसने मैजिक किया तो इसने ए बोला, स्प, ए स। यहाँ पे सी क्यों ना स बोला, क्योंकि यहाँ पे ई है, स्पेस। बेक ऑलरेडी लिख चुके हैं संगीता देवी जी, और बेक में ए आई नहीं आएगा, ब ए, सिर्फ ए आएगा। अनीता स्पेस, अनीता स्पेस, उसका मतलब
अनीता जी, टू एवरीवन स्पेस, क्या है स्पेस? ओके, क्या बोल रहे हैं? आई डोंट अंडरस्टैंड अनीता। स्पेस ऑलरेडी लिखा है, ओके, ऑलरेडी लिखा हुआ है स्पेस, स्पेस, ओके। देन व्हाट एल्स? ये देखिए, ये इतना बड़ा वर्ड देखिए, ख, एब, कैब, एज। यहाँ पे इसने क्या किया, ज का साउंड निकाला। क्यों ज बोला? क्योंकि यहाँ पे जी आ रहा है ई के आगे, तो इसलिए कैबेज। करेक्ट। नाइफ, ज्योति सोनी जी बोल रहे हैं नाइफ। ओके। ग्रेनाइट, ओके, वेरी गुड, ग्रेनाइट। ये देखिए यहाँ पे ए आएगा, ग्र, ए आ रहा है। आपने ग्रे ए लिखा है। वर्षा राय जी, ये गलत है, यही सही है। आपको वेरी गुड ट्राई। अगर आपने ब्लेंड किया है तो आपको ए और ए, ये ए है, ये ए है, ग्रेनाइट, ए, ग्रेनाइट, कैबेज। ओके, अभी देखिए मैं बहुत लिखती हूँ आपको। ये देखिए, इतने बड़े वर्ड्स, क, आ, ओ यू क्या करता है साउंड, आ, क, और एज, करेज, करेज। ओके, केज, करेज, रेज, रेट सब लिख चुके हैं बेटा। ओके, सो एनी डाउट्स यू कैन आस्क मी। यस, अनम्यूट, काइंडली अलाउ, अनम्यूट कार्तिक सर। यस मैम, हेलो। यस, यस, किसी को डाउट है तो अनम्यूट करके पूछिए। क्या आपको ऐसा रूल्स कभी आपने सीखा है या सुना है? कैसा लगा आज ये सीख के? वेरी गुड मंजरी जिंदाल, कोलाज इज करेक्ट, वेरी गुड। यस, प्लीज अनम्यूट एंड टेल मी। ज्योति सोनी जी, यस, कैन यू स्टार्ट? How did you like the session? Was it informative? What did you get to learn new? Jyoti Soni ji, Manorama ji, yes, village, Pinka Patel, orange. Okay, orange में एन आ रहा है बेटा, उसमें नहीं होगा क्योंकि दो वॉल्स स्प्लिट में नहीं है ऑरेंज में। ऑरेंज में देखिए आपको, ऑरेंज यहाँ पे, यहाँ पे कहाँ, ए यहाँ पर है, उसके बाद कॉन्सोनेंट आ रहा है, तो ये ए और एंज, ऑरेंज ऐसे ही आ रहा है। आप और एंज नहीं पढ़ते हो, ओके, तो ये गलत है, ये यहाँ पर लागू नहीं होगा। क्योंकि स्प्लिट माने क्या, एक ही जो है यहाँ पर, एक ही कॉन्सोनेंट आएगा, एक ही कॉन्सोनेंट, जी हो या टी हो, एक ही कॉन्सोनेंट। ओके, यस। ज्योति सोनी, काइंडली अनम्यूट, आर दे अलाउड टू अनम्यूट? मंजरी जिंदाल, प्लीज अनम्यूट एंड टॉक। रेणु गुप्ता, are you able to unmute? Yes or no? Indu Patel, Anita Pal, Manorama. Yeah, हेलो। Indu. Yes, Indu Patel. Yeah, tell me. हाँ मैम, कह रहे हैं कि लाइट नहीं था, मोबाइल चार्ज नहीं था, आज का हमको समझ में नहीं आया मैम। नो प्रॉब्लम, आप वापस वीडियो देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा पूरा, ओके? ऑल जी राइट, मैम। बहुत अच्छे से स्लोली। समझा रही हैं, हम लोग को वो बहुत अच्छे समझ में आ रही है। ओके, ओके, वेरी अच्छा समझ में आ रहा है। ज्योति सोनी जी, यस, हेलो मैम, गुड आफ्टरनून। इट्स वेरी गुड मैम, आफ्टरनून। आज बहुत अच्छा था, आपने बहुत अच्छे से समझाया है, मुझे में बहुत अच्छा ही समझ में आया। ओके, आपको क्या नया थैंक यू सीखने मैम। को मिला? ये डाइग्राफ के बारे में ये सब हम लोग ने पढ़ा नहीं था, ये फर्स्ट टाइम पढ़ा है, तो इसके लिए सारा कुछ अच्छे से समझ में आ रहा है। ओके, आपके घर में बच्चे हैं Yes, मैम। तो आप आपके बच्चों को सिखाओगे? बच्चे तो मैम बड़े बड़े हैं, ओके, मुझे ही सिखाने वाले हैं। ओके, ओके, तो तो वहां के वाराणसी के बच्चों को बड़े बच्चे सिखाइएगा, सबका कुछ अच्छा हो बड़े जाएगा, बच्चे अच्छा मैम पढ़ पाएंगे। मजाक उड़ाते हैं, ओके, तो नहीं बता सकते। यस, एनीवन एल्स? थैंक यू मैम। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू फॉर द फीडबैक। यस, एनीवन एल्स? प्रतिमा जी, रेणु गुप्ता, सुनीता सिंदूर, कितने लोग हो? संगीता देवी, अनीता, रिंका पटेल, सबका नाम ले चुकी हूँ। एनीवन वांट्स टू स्पीक? वर्षा राय, अनीता पाल, ओके, सीता राजभर, सरिता देवी, सबका नाम ले चुकी हूँ मेरे को लगता है।
Very nice class, ma'am. Thank you. Varshara is giving in the chat box. Yes. So I would like you all to unmute and speak because it's a platform where we are giving you to speak. So make use of the platform. Okay. Yes, Sarita Devi ji, आप कुछ बोलना चाह रहे हैं, बोलिए. तो जब भी मौका मिले आपको, उस मौके को हासिल कर लो और उस मौके को गवाओ मत. आपको इतना अच्छा मौका मिल रहा है यहाँ बात करने का, तो इंग्लिश में बात कीजिए ना. क्यों शर्मा रहे हो? तो कैसे सीखोगे बेटा आप लोग? अगर आप ऐसे ही हिचकिचाओगे तो कैसे सीखोगे? छोटे छोटे सेंटेंस बनाओ. मैम, क्लास वाज वेरी इंफॉर्मेटिव, क्लास वाज नाइस एंड वी हैव नेवर लर्नड दिस बिफोर. ऐसे करके छोटे छोटे सेंटेंस बनाओ, बात करो, डरो मत. ओके, आई अंडरस्टैंड आपका पहली बार होते हो, आपको प्रॉब्लम होगा. वर्षा राय से नेटवर्क इशू इसलिए चैट बॉक्स में भेजा है. नो प्रॉब्लम. थैंक यू I will वर्षा try, राय. ma'am. Yes. I will try, ma'am. Okay. Thank you so much, ladies, beautiful ladies. We will next class we'll learn more about this. Okay. So please make sure you all attend the class and इंदु पटेल जी आप जाके वीडियो देखिए तो फिर आपको समझ में आएगा. नहीं तो अगला क्लास भी आपको समझना मुश्किल है. All right. Thank you. जय विद्या शक्ति, जय भारत, जय हिंद.